الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم فمن رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم حق کہہ کر کسی دور میں پچھتائے نہیں ہم حق کہہ کر کسی دور میں پچھتائے نہیں ہم کردار پہ اپنے کبھی شرمائے نہیں ہم زندہ کے در و بام ہیں درینہ شناساں پہنچے جو سرے دار تو گھبرائے نہیں ہم واجب الاحترام قابل صد احترام نے معزز مکرم محترم ذیوقار علماء کرام قائدین محترم سیاسی سماجی مذہبی قومی اور ملی شخصیات اسلام آباد آپ پارا ہاکی گراؤنڈ میں موجود سرفکب سرفروش مجاہد موحد غیرت مند دوستوں ساتھیوں اور بزرگوں میں سب سے پہلے اس عظیم الشان فقید المثال تاریخ ساز کانفرنس کے انعقاد پر اس کے خوبصورت نظم و ضبط پر اور یہاں کے اس بہت بہترین ماحول کے قائم کرنے پر حضرت علامہ مسعود الرحمن عثمانی صاحب مولانا عبد الرحمن معاویہ صاحب حافظ نصیر صاحب مفتی تنویر عالم صاحب ان کی پوری ٹیم اور ڈویژن کے تمام ذمہ داران اور اسلحہ کے ذمہ داروں کو ورکروں کو کارکنوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں شاباش دیتا ہوں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ ان کی اس محنت اور جذبے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے میں نے آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا لیکن کچھ ضروری باتیں میں نے آپ سے کرنی ہیں مجھے امید ہے کہ آپ توجہ کے ساتھ یکسوئی کے ساتھ میری گفتگو کو سنیں گے جو حضرات اب بھی اگر مجمع کے آخر میں چل پھر رہے ہیں تو ان سے گزارش ہے کہ وہ بیٹھ جائیں جو کھڑے ہیں جن کی جگہ نہیں ہے وہ بھلے کھڑے رہیں جن کو جگہ میسر آ سکے وہ بھی بیٹھ جائیں گفتگو ہمیشہ اس لیے کی جاتی ہے کہ وہ سمجھائی جائے اور سنی اس لیے جاتی ہے کہ وہ سمجھی جائے اور نتیجہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ اس پر عمل کیا جائے گفتگو سننے کے اصولوں میں یہ ہے کہ آپ توجہ کے ساتھ بیٹھیں کچھ بھی ہو جائے کہیں سے کوئی آواز آئے آپ نے کسی طرح متوجہ نہیں ہونا آپ نے بولنے والے کی طرف متوجہ ہونا ہے اور میں اپنے سننے والوں سے کہا کرتا ہوں کہ مجھے آپ کے چہرے اور آپ کی آنکھیں اور آپ کے کان اور آپ کی یہ توجہ نہیں چاہیے مجھے آپ کا دل چاہیے کیا چاہیے جی دیں گے زور سے اور زور سے بھائی انشاءاللہ زور سے علماء کرام اسٹیج پر بیٹھے ہیں قائدین بھی بیٹھے ہیں یہ مسئلے کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب کسی کا نکاح ہو رہا ہو اور اس سے پوچھا جائے کہ تجھے فلاں بنت فلاں قبول ہے اور وہ کہے انشاءاللہ تو نکاح ہو جائے گا نکاح ہو جائے گا بھائی دل دو گے اونچی اونچی جی اور اونچی دے دیا چلو کیا یاد کرو گے میں نے لے لیا
अक्टूबर का महीना है, शहादत आजम तारीख, शहीद रहमतुल्लाह अलैह पर हर साल ही हम जमा होते हैं और जमा होकर यहां सब अपने अजम का और अपने मुस्तकबिल में अपने लाए अमल का इजहार भी करते हैं और हम दिल के साथ ये यकीन के साथ भी बात करते हैं कि आइंदा हम उनके क्लास पर चलेंगे। कायदीन मौजूद हैं, कायद अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अहमद गनी साहब, और आपने बहुत खूबसूरत गुफ्तगू इब्ने जर्नेल की शिमात फरमाई, जिन्होंने अपने वालिद मोहतरम और हमारे कायद मोहतरम की जिंदगी के खूबसूरत वो दिन और सख्ती के वो लम्हात जो उन्होंने पेश किए वो हमारे सामने रखे। अल्लाह ताला उनकी जिंदगी में इलम में बरकत अदा फरमाए, हमें हजरत कायद शहीद के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अदा फरमाए। अक्टूबर के महीने की जब 6 तारीख आती है तो हमें ये मर्द कलंदर बहुत याद आता है, लेकिन हकीकत यह है कि कोई वक्त ऐसा नहीं है जब हमें ये मर्द कलंदर याद ना आता हो। मैं सबसे पहली बात इस उन्वान की मुनासबत से आजम तारिक शहीद रहमतुल्लाह अलैह की कहूंगा, जिनकी जवाबर्दी, जिनकी हिम्मत, जिनके जज्बे, जिनके बलबले, जिनकी गैरत, जिनकी क़यादत, जिनकी सियादत और जिनकी अजमत ने इस जमात में एक रूह फूंकी थी और जमात को एक जज्बा अदा किया था और उन्होंने अपने कुर्बानियों से जमात को परवान चढ़ाया था कि लोग कहते थे कौन सी जमात, आजम तारिक वाली जमात, कौन से लोग, आजम तारिक का लोग, और हम लोगों को जाकर कहते थे कि हम फला जमात में, वो कहते थे कौन सी जमात में, हम कहते थे आजम तारिक की जमात में है। वो ये आजम तारिक ने मेहनत करके एक नाम बनाया था अपने काम के जरिए, फिर दुश्मन जानता था कि ये इस बुलंदी पे पहुंच गया है, न दुश्मन उनका जवाब दलाल की सूरत में दे सकता था, न तहरीक की सूरत में दे सकता था, न तंजीम की सूरत में दे सकता था। वो शख्स छाया तो छाता चला गया और यूं छाया कि वो वर्करों में भी मकबूल, वो सियासतदानों में भी मकबूल, वो ताजरों में भी मकबूल, वो वकला में भी मकबूल, वो जजों में भी मकबूल। उसने अदालत जाके भी सहाबा की अजमत का तराना गाया, उसने जेल जाके भी अजमत सहाबा का तराना गाया, उसने गोली खा के भी अजमत सहाबा का तराना गाया, उसने गोली सह कर भी अजमत सहाबा का तराना गाया, उसने अफगरी पहन कर भी अजमत सहाबा की बात की, उसने बेड़ी पहन के भी अजमत सहाबा की बात की, वो चट्टानों से टकराया, उसने सहाबा की बात की, वो इसम्बलियों में गया सहाबा की बात की, वो ऐलानों में गया सहाबा की बात की, वो रोडों पे आया सहाबा की बात की, वो चौकों पे आया सहाबा की बात की, उसने मदे सहाबा और दिफाए सहाबा को बुलंदी पे पहुंचाया। लोग कहते थे आजम तारिक नहीं बोल रहा, आजम तारिक के जिस्म में रूह हक नवाज बोल रही है, और जिन लोगों ने हक नवाज का सदमा सहा था वो आजम तारिक को देख देख कर उनके हौसले बुलंद होते गए। आजम तारिक ने क्या किया, दुनिया को मायूसी से निकाला। आजम तारिक ने क्या किया, कारबुल को अजम का पहाड़ बना दिया। आजम तारिक ने क्या किया, दलाइल की दुनिया में काफिर को नंगा करके रख दिया। आजम तारिक ने क्या किया, इस सदियों की तरह दीवार को हिला दिया। आजम तारिक ने क्या किया, जेलों और अफसरियों की चिंता में सहाबा की अजमत के तराने गा दिए। आजम तारिक ने क्या किया, जज से कहा मैंने ये जेल भी देख ली है, ये जेल भी देख ली है, वो जेल भी देख ली है, मुझे नई जेल में भेजो, मैं नई जेल में जाना चाहता हूँ। जज कहते हैं दुनिया कहती है वो सब जेल में ना भेजो, हमें आराम दे जेल में भेजो, हमें बी गिलास दे दो, हमें ए गिलास दे दो। ये कौन है जो सहाबा की अजमत में ए गिलास नहीं मांगता, बी गिलास नहीं मांगता, ये कौन है जो कह रहा है मुझे सब जेल में भेजो, काल कोठी में भेज दो, तू काल कोठी में क्या करेगा। मेरे कायद आजम तारिक ने कारतून के दिल से जेल का डर, अटकड़ी का डर, बैरी का डर, जालिम का डर, गोली का डर, तबाके का डर निकाल कर रख दिया था।
दुश्मन समझ गया। अगर ये शख्स कुछ वक्त तक जिंदा रहा, हमारा इस मुल्क में वजूद बाकी नहीं रहेगा। ये कानून भी बनवा देगा, जाब्ता भी बनवा देगा। उसने अपनी दहशत गर्दी तकरीबकारी का सबूत देते हुए, अपने दहशत गर्द होने का सबूत देते हुए, दुनिया भर में सबसे ज्यादा दहशत गर्द होने का सबूत देते हुए, ईरान के हिमायत और बल बोते पर पाकिस्तान में ईरान की तरफ आते हुए मौलाना आजम तारिक को गोलियों का निशाना बनाया। सलाम है आजम तारिक, तेरी रूह को सलाम है आजम तारिक, तेरी अजमत को सलाम है आजम तारिक, तेरे काज को सलाम है आजम तारिक, तेरे काम को सलाम है आजम तारिक, तेरे पैगाम को सलाम है आजम तारिक, तेरी आवाज को सलाम है आजम तारिक, तेरे पास को सलाम है, जज्बे और मरमरे को सलाम है। तू एक गोली नहीं, दो गोली नहीं, चार गोलियां नहीं, जितनी तेरी उम्र थी उतनी गोलियां तूने अपने सीने में खाकर दुनिया को बताया है। हर हर गोली मेरे सीने में लगकर खून निकाल रही है, मैं हर हर गोली का कर्ज अदा करके मां आयशा के लिए कुर्बान हो रहा हूं। और दुनिया के लोगों, हमने नहीं कहा था, इस शहर के एक बली ने कहा था, हमने नहीं कहा था, इस शहर के एक बुजुर्ग ने कहा था, अल्लाह के बली ने कहा था, आयशा मेरे खौफ में आई थी और आकर कहा था कि आजम तारिक को लेने के लिए आई हो। और सियासी जमातों के लोगों, मजहबी जमातों के लोगों, मैं तुम्हारे पास को काम को बेगम को सलाम पेश करता हूँ, मगर बताओ ना मुझे वो जिसको लेने के लिए आयशा आई है। मैं तसव्वुर की दुनिया में जाकर कहता हूँ आजम तारिक क्या हो गया है, तुझे माँ आयशा लेने के लिए आई है। वो जवाब में कहते हैं मैंने एक गोली नहीं, दो गोलियां नहीं, 40 गोलियां, 42 गोलियां अपनी उम्र के लिहाज से अपने सीने में खाकर मां आयशा पर कुर्बान होकर तारीख रकम कर दी है। और तारीख ये है कि मर तो जाएंगे मगर नजरिया साहबा नहीं छोड़ेंगे, कायद के रास्ते को नहीं छोड़ेंगे, कायद के मिशन को नहीं छोड़ेंगे। ए रूए कायद, ए रूए आजम तारिक, अल्लाह मेरी आवाज जंग में लेते हुए उस शहीद तक पहुंचा दे। आज इस्लामाबाद में 2023 के 12 अक्टूबर में इतना बड़ा इज्तम जमा हो गए, तुझे खराजे तहसीन पेश कर रहा है, पार्टियां ये खत्म नहीं है। ए रूए कायद मुतवज्जे हो जा, कराची से गिलगित तक के पहाड़ों तक तेरे दबाव से निकलने वाली सदाएं गूंज रही है। ए रूए कायद खुश हो जा, आज तूने जिस निजाम की बात करके असेंबली में बिल पेश किया था, मारने वाले ने 40 गोलियां इसलिए मारी थी जवान बंद हो जाएगी, मेरे रब ने कहा था ये बंद नहीं हो सकती, जान देने वाला खून देने वाला कभी उसका खून रायगा नहीं जाया करता। ए शहीद कायद आप इस्लामाबाद की तरफ जा रहे थे, मैंने उस वक्त कहा था जानिबो तुमने मेरे कायद को मेरे रहबर को उम्मत के शिवाम को 40 गोलियां मारकर रास्ते से रोका है, लेकिन तुम्हें पता है ये जा कहां रहा था, तवज्जो मेरी तरफ करना, तुम्हें पता है ये जा कहां रहा था। कहने वाला कहता है ये असेंबली जा रहा था, मैंने पूछा ये असेंबली में क्यों जा रहा था, मुझे जवाब में कहता है साहबा की इज्जत का नामूस का कानून बनवाना चाहता था, अहले बैत की अस्मत का डंका बजाना चाहता था, असेंबली के दीवारों से ये बात पास करवाना चाहता था। तुमने खून में निलाकर कहा ये असेंबली में नहीं जाए, मैंने कहा था अब आजम तारिक असेंबली में नहीं है, आजम तारिक का लहू असेंबली में है, खून असेंबली में है, इसका रुख असेंबली की तरफ है। इस्लामाबाद में आजम तारिक का खून बहाने वाला आज दुश्मन पशेमान है, परेशान है, नाकद है, सोच रहा है मुझसे ये क्या हो गया, मैंने इस्लामाबाद में किसका खून बहा दिया है जो खून आज ईमानों में पहुंचा। कौमी असेंबली में मेरा नुमाइंदा कोई नहीं है, सड़क में मेरा नुमाइंदा कोई नहीं है, हमारी पार्टी का बंदा कोई नहीं है, लेकिन सड़क भी साफ़ आपकी अजमत से गूंज रहा था
नबी मानना, हम भी आदम तारीख के बेटे हैं, जिन्हें अपने लबों से उन्होंने बेटा कहा था, हम आपके साथ हाथ में हाथ मिलाए खड़े हैं, कदम से कदम मिलाए खड़े हैं, हम आज आजम करते हैं खानदान आजम तारीख को, जमात आजम तारीख को, मोहब्बत आजम तारीख आम थी, आम है, आम रहेगी, आवाज सबरियों में बोल चुकी है, सामा के जिया लो, परेशान न होना, जानशीन शोहदा मौजूद है, इंशाल्लाह जो बिल कौमी और सदन से पास हुआ है, वक्त आएगा वो बिल कानून बन के रहेगा। अगली बात, तवज्जो मेरी तरफ रहे, अगर आपने मजमे में इसी तरह माहौल रखा, अगली बातें करने में आसान होगा। अगली बात, आजम तारिक शहीद ने खून मदे सहाबा और दिफाए सहाबा के लिए दिया था, आज हम ये आजम करेंगे, हम गली गली मदे सहाबा दिफाए सहाबा करेंगे, आज के बिल का पास होना आजम तारिक के उस खून की लहरों की बरकत है, हजरत चंगड़ी से लेकर कराची के शरीर कतरी तक होने वाले लहू की उन बूंदों की बरकत है, हम आज आजम करके इंशाल्लाह अजीज मदे सहाबा और दिफाए सहाबा के लिए मैदान अमल में थे, है, रहेंगे, एक बार नहीं हजारों जाने मिलेंगी, कुर्बान कर देंगे सहाबा की इज्जत अजमत के मामले में, कभी ना कंप्रोमाइज किया था ना करेंगे। इसके साथ मैं इस वक्त दारुल खिलाफा में खड़े होकर अरबाब रियासत अरबाब इख्तदार से पूछना चाहता हूं, 20 साल गुजर गए, हम हर साल आकर तुमसे पूछते हैं, बताओ आजम तारिक के कातिल कहां हैं, सलमान फारूकी के कातिल कहां हैं, इशार कश्ती के कातिल कहां हैं, हबीबुर रहमान शेख नदीम के कातिल कहां हैं, अली शेर हैदरी के कातिल कहां हैं, इमाम हकनवास के कातिल कहां हैं, बताओ ना ये कातिल कहां है, बताओ ना ये जालिम कहां है, बताओ ना ये दहशतगर्द कहां है, तुम्हारी एजेंसियां, तुम्हारे इदारे, तुम्हारी इंतजामिया कहां है, आखिर ये कातिल क्यों नहीं मिलते, इन्हें जमीन खा गई, इन्हें आसमान में उठा लिया, ये क्या कहा है, इस धरती में ये कत्ल करने वाले कौन है, तुम कहते हो हमें पता नहीं है, हम तुम्हें बताते हैं, ये कल भी ईरान में थे, आज भी ईरान में है। अगली बात, तुमने बहुत सारे लोगों को मारा, कत्लेआम किया, रोजों पर उनकी लाशों को फेंक दिया, अटकरिया भेड़िया पहले मारा, हम पाकिस्तान के साथ खड़े रहे, हम पाकिस्तान की बात करते रहे, हम पाकिस्तान जिंदाबाद कहते थे, कहते कहते रहेंगे, लेकिन पूछना चाहता हूं, शायद किसी ने तुम्हारे दिलों दिमाग में बिठाया था, ये सब कुछ कर लोगे तो सहाबा की इज्जत की बात करने वाला कोई नहीं रहेगा, क्या ये वजह तो नहीं है, इन दुश्मनों को अब शह मिल गई है और वो बाहर आकर गुस्ताखियां कर रहे हैं और गालियां दे रहे हैं, कि ये वजह तो नहीं है, अगर कोई ये वजह समझता है कि शायद इस वजह से अब इनके पास बोलने को जबान नहीं है, तो हमारी जमात के जिम्मेदारों ने आज स्टेज पर खड़े होकर बड़े वाजे और खुले खुले लफ्जों से तुम्हें बता दिया है, बात वहीं से शुरू हुई है, वही थी, वही रहेगी, वो बात हम करते थे, करते रहेंगे, लेकिन शिया जवानों तुमसे मुखातिब होकर मैं कहना चाहता हूँ, अपने बड़ों को बता दो, ये तुम्हारे बड़े तुम्हें गैर महफूज कर रहे हैं, ये तुम्हारे बड़े तुम्हारे लिए मसाइल पैदा कर रहे हैं, ये तुमसे सहाबा की तौहीन करवा रहे हैं, तुमसे सहाबा को गालियां दिलवा रहे हैं, तुमसे सहाबा पर तबर्रा करवा रहे हैं, और ये करवा कर ये माहौल बनवाना चाहते हैं कि अब असेंबली में ये बहस न की जाए कि गुस्ताख को सजा मिलनी चाहिए या गुस्ताख को कैद करना चाहिए या 10 साल होनी चाहिए या 25 साल होनी चाहिए या सजाए मौत होना चाहिए या मैं मजबूर कर रहे, हम बहस करें असेंबली में, करें आईन और कानून के तर्क करें, हक में नबूवत के मसले की तरह करें, कायदियानियों की तरह
تمام موجود ہو, قومی اسمبلی بیٹھے, سینٹ کے لوگ بیٹھے, آؤ پھر بحث کروا لو, بڑوں کو تیار کروا لو. وہ سزا کے لیے کہتے ہیں توحید کی تعریف نہیں ہے, آؤ پھر تعریف سمیت تکفیر کی تعریف سمیت ہر تعریف کرنے کو ہم تیار ہیں. اور قائد اقتدار اگر یہ قانون تم نہیں بناؤ گے, انداز لہجے ماحول بدلے گا, فکر بدلے گی, کام بدلے گا. پھر اسمبلیوں میں بحث سزا کی نہیں ہوگی, اس کی ہوگی کہ صدیق کا گستاخ مسلمان نہیں ہے, عمر کا مسلمان گستاخ نہیں ہے, عثمان کا گستاخ مسلمان نہیں ہے, علی کا منکر مسلمان نہیں ہے, معاویہ پر شک و ستم کرنے والا, توہین کرنے والا, صحابیت کا انکار کرنے والا, انہیں مسلمان نہ ماننے والا مسلمان مسلمان نہیں ہے. یہ بحث ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے؟ ہم آئیں اور قانون کے راستے سے آنا چاہتے ہیں, اور آ کر ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ اس میں قانون بن کر توحید کو روکا جائے. اگلی بات, سیاستدانوں, مذہبی لوگوں, تاجروں, سیاسی ورکروں, سیاسی لوگوں, میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں, کوئی مذہبی بتائے گالی دینا مہذب طریقہ ہے غلط طریقہ ہے؟ گالی دینا اچھا طریقہ ہے برا طریقہ ہے؟ اچھے لوگوں کا کام ہے غلط لوگوں کا کام ہے؟ صحیح لوگوں کا کام ہے یا برے لوگوں کا کام ہے؟ ہر پارٹی کہتی ہے, ہر مذہب کہتے ہیں گالی جرم ہے, گالی جرم ہے, گالی غلط ہے, گالی دینے والا مجرم ہے, گالی دینے والا غلط اور گندا ہے. ہے یا نہیں ہے؟ نون لیگ والوں تم بتاؤ, کاف لیگ والوں تم بتاؤ, پی ٹی آئی والوں تم بتاؤ, پی پی والوں تم بتاؤ, مذہبی جماعتوں والوں تم بتاؤ, کیا گالی دینا اچھا ہے یا غلط ہے؟ ہم پہ انگلیاں اٹھانے والوں, اعتراض کرنے والوں, ہم نے کوئی غلط بات تو نہیں کی ہے. ہم یہی کہتے ہیں یہ گالی رکنی چاہیے نہیں رکنی چاہیے؟ رکنی چاہیے, گالی رکنی چاہیے, تبرہ رکنا چاہیے, یہ غلاظت رکنی چاہیے. پیپل پارٹی والوں تمہیں بھی کردار ادا کرنا چاہیے, نون لیگ والوں تمہیں بھی کردار ادا کرنا چاہیے, کاف لیگ والوں تمہیں بھی کردار ادا کرنا چاہیے, پی ٹی آئی والوں تمہیں بھی کردار ادا کرنا چاہیے. گالی بھی کسی عام فرد کو نہیں, گالی بھی کسی عام شخص کو نہیں, بھائی نبی کے سسر کو گالی, پیغمبر کے سسر کو گالی, نبی کے ساتھی کو گالی, نبی کے رفیق کو گالی, کندھوں پر اٹھانے والے کو گالی, مار لٹانے والے کو گالی, 23 سال ساتھ رہنے والوں کو گالی, نبی کے گھر پر سائے کی طرح ساتھ چلنے والوں کو گالی. آج کی روزوں میں رسول کے جس سو رہا ہے اسے گالی جس نے کوٹ میں سنایا, اسے گالی جس نے کندھوں پہ اٹھا کر غار تک پہنچایا, اسے گالی جس کی تائید قرآن نے کی, اسے گالی. جتنا یہ بندہ بڑا ہے جس کو گالی دے رہا ہے, اتنا گالی دینے والا گندا ہے, اس سے گندا دنیا میں اور کوئی نہیں ہے. جیسے یہ گندگی میں دنیا سے بڑھ کر ہے, ایسے یہ غلاظت میں بھی دنیا سے بڑھ کر ہے. ہم یہ گندگی اور غلاظت روکنا چاہتے ہیں. سب پارٹیوں کو ساتھ دینا چاہیے نہیں دینا چاہیے؟ الیکشن آ رہے ہیں, الیکشن آ رہے ہیں, الیکشن میں آپ کے پاس لوگ آئیں گے, ہمیں ووٹ دو. آئیں گے نہیں آئیں گے؟ ووٹ دو گے نہیں ہوگے؟ دیں گے شرائط کے ساتھ انشاءاللہ. پہلی شرط, اسلام پیپر پر لکھو تمہارا عقیدہ حضرت معاویہ کے بارے میں کیا ہے. اس کے بارے میں تمہارا عقیدہ حضرت معاویہ کے بارے میں کیا ہے یہ بتاؤ. اگر وہ لکھے گا معاویہ میرے ایمان کا حصہ ہے, میرا ووٹ اس کو جائے گا. اگر وہ معاویہ پر اپنے کمنٹس نہیں دے گا, عظمت کو بیان نہیں کرے گا, شان کو بیان نہیں کرے گا, ووٹ تو دور کی بات ہے, اسے جواب دے دینا ہم تیرے منہ پر ٹھوکنے کو بھی تیار نہیں ہیں. ایسا کہو گے نہیں کہو گے؟ لکھواؤ گے؟ اس اسٹام پیپر پر لکھوا کر سوشل میڈیا پر ہم وائرل کریں گے. کون صحابہ کی عزت عظمت کی بات کرتا ہے, کون گستاخوں کا ساتھ دیتا ہے؟ مولانا عبدالجبار صاحب کہیں گے ایک ہے جرم کرنے والا, ایک ہے جرم کی شہودت دینے والا,
अगर किसी सहाबा के दुश्मन को टिकट किसी पार्टी ने दिया, हम समझेंगे ये पार्टी इस गुस्ताख की सहूलत का है, और जो कुछ मामला मुजरिम के साथ होगा वही रवैया सहूलतकारों के साथ भी होगा। सुनियो तुम्हें जवाब देना पड़ेगा, द्रावतियों तुम्हें जवाब देना पड़ेगा, एलदीसों तुम्हें जवाब देना पड़ेगा, बरेलवियों तुम्हें जवाब देना पड़ेगा, इस मतलब रंग ठोकर मैदान में आना पड़ेगा, जवाब देना पड़ेगा। जो सहाबा का नहीं वो हमारा नहीं, जो रसूलुल्लाह के साथियों का नहीं वो हमारा नहीं, जो अबू बकर उमर उस्मान हैदर का नहीं वो हमारा नहीं, जो आयशा का नहीं वो हमारा नहीं, जो फातिमा का नहीं वो हमारा नहीं, जो मुआविया का नहीं वो हमारा। ये जवाब दोगे? अगली बात, ये गुस्ताखी हो रही है, ये गुस्ताख हम ढूंढ रहे हैं। मैं पूछना चाहता हूं ये गुस्ताख तैयार कहां हो रहा है, इसकी परवरिश कहां हो रही है, इसको पढ़ाया कहां जा रहा है, इसको सबक किया दिया जा रहा है। नेते बड़े इस्तेमाल हैं हजरत कायदी, बिलखसूस कायदे अहले सुन्नत की मौजूदगी में एक बात और मुतालबा करने लगा हूं। मेरा मुतालबा यह है कि तहकीक करें तसल्ली के साथ, तहकीक करें, कोई जल्दबाजी नहीं है, तहकीक करें, जरूरत पड़े हमसे पूछे, जरूरत पड़े हमें बुलाए, हम आपकी मदद करेंगे, हम आपकी मुआवनत करेंगे, आप भी ढूंढे हम भी ढूंढते हैं, तलाश करते हैं, ये गाली सिखाता कौन है, ये गाली समझाता कौन है, ये गाली पढ़ाता कौन है, ये गलत तरीका बताता कौन है, ये मजहब कौन सा है, ये मजलिस कौन सी है, ये महफिल कौन सी है, ये जुलूस कौन सा है, ये पट कौन सा है, ये अकीदा कौन सा है, इसकी इब्तदा कहां से, इसकी आगाज कहां है, इसकी पैदावार कहां से, ये बनते कहां है, ये समझते कहां है, ये गालियां सीखते कहां है, कॉलेज के बच्चे ने ये गाली कहां से सीखी है, यूनिवर्सिटी के बच्चे ने ये गाली कहां से सीखी है, किसी शहर के फर्द ने ये गाली कहां से सीखी है, ताजर ने ये गाली कहां से सीखी है। आओ तुम भी ढूंढो हम भी ढूंढते, एक फैसला कर लेते, अब फर्द फर्द पर नहीं, शख्स शख्स पर नहीं, शहर शहर में नहीं, जिस मजहब को गाली सिखाने का, जिस मजहब में गाली सिखाना इबादत हो उस मजहब पर पाबंदी लगनी चाहिए, जिस जुलूस में गाली दी जाए उस जुलूस पर पाबंदी लगनी चाहिए, जिस मजलिस में गाली सिखाई जाए उस मजलिस पर पाबंदी लगनी चाहिए, जिसके बड़े गाली दें उन बड़ों की नकल हरकत पर पाबंदी लगनी चाहिए। मैं किसी की बात नहीं कर रहा, गुस्ताख की बात कर रहा हूं, कब से पूछता हूं गुस्ताख मजहब पर पाबंदी लगनी चाहिए नहीं लगनी चाहिए? लगनी चाहिए। मैं जानता हूं मेरे इलम में है, मेरी गुफ्तगू बहुत सी जगहों पे सुनी जाएगी, सुनाई जाएगी, ये बड़ी जिम्मेदारी के साथ, बड़े दिमाग के साथ। अगली बात आपसे कह रहा हूं, आप मेरे मुखातिब हैं, तवज्जो मेरी तरफ रखना। दुश्मन चाहता है आप जज्बात में आओ, दुश्मन चाहता है आप बराबरी में आओ, दुश्मन चाहता है उसको आप भी बुरा भला कहो। हम कहते हैं, हम कहते थे, हम कहते रहेंगे, मगर सहाबा के मुकाबले में नहीं। कोई मजहब ये समझे कि हम उसके मजहब को सहाबा के मुकाबले में लाके बुरा कहें और फिर हमसे मुतालबा किया जाए तुम ये छोड़ो वो छोड़े, तुम ये छोड़ो तुम वो छोड़े, जी उसके हजरत मुआविया की तौहीन की और तुमने किसी और नाम के छुपे हुए की तौहीन की, ये बराबर है? ये बराबर है तुम हजरत मुआविया पर नऊज़ु बिल्लाह कोई लानत भेजे और जवाब के हम किसी आज के कल के परसों के सती पहले शख्स पर लानत भेजे, ये बराबर है? पर हमें जरूरत भी नहीं है। जो हजरत मुआविया और सहाबा पर लानत भेजता है खुदा की कसम ये लानत वापस आती है। क्या होती है? इसलिए कि एड्रेस सही नहीं है, और जहां भी किसी चीज को भेज कर एड्रेस गलत लिखा जाए वो चीज वापस आती है नहीं आती? मुझसे पूछते वाले पूछते मौला साहब वापस कैसे आई? मैंने कहा जालिमो ये देखो, जिन जिन के करीब है वो सब देखे वापस आई है नहीं आई? मैंने कहा उतारो, कहता नहीं उतारता। जब मैंने कहा उतारो उस वक्त सिर्फ ये लगा था, उसके बाद साथ डंडा लगा दिया, मैंने कहा उतारो फिर लोहे का लगा दिया, मैंने कहा उतारो फिर स्टील का लगा दिया, मैंने कहा पूरा सोने का लगा दे, हमें समझ आ गई ये वापिस आकर यहां बता रही है और लानत उधर नहीं गई इधर बरस रही है।
امت کے ساتھ کچھ لوگ ہم سے برابری کروانا چاہتے ہیں, کچھ یہ برابری کرنا چاہتے ہیں, کچھ ہم سے کروانا چاہتے ہیں. ہم نے کس شہر کو چلنا ہے, ہم نے کس راستے کو چلنا ہے, ہم نے کہاں قدم رکھنا ہے, ہم نے کب کیا بولنا ہے. ہم بچے تو نہیں ہیں, ہم تمہاری تار ہلانے سے نہیں چلتے. ہماری جماعت ہے, ہماری قیادت ہے, ہماری شورا ہے, ہماری مجلس ہے, ہمارے پاس محققین ہیں, مبلغین ہیں, علماء ہیں, ہمارے پاس قیادت موجود ہے. ہم جانتے ہیں دشمن کو کب کون سی وار دینی ہے. ہمیں پتہ ہے اس وقت دشمن جس طرح چیخ رہا ہے, جو نہیں چیخا اس کے پیچھے کوئی کردار ہے, اس کے پیچھے کوئی محنت ہے. او بھائی ایک مہینہ نہیں گزرا اسلام میں آپ, اسلام آباد میں آپ تیسری مرتبہ جمع ہو رہے, ایسا ہے یا نہیں ہو رہے؟ جمع نہیں ہو رہے. آپ جنگ میں جمع ہوئے, سرگودا میں جمع ہوئے, خوشاب میں جمع ہوئے, منڈی پودی میں جمع ہوئے, ہری پور میں جمع ہوئے, جناب کراچی میں جمع ہوئے, پشاور میں جمع ہوئے. اس مہینے میں یعنی محرم کے مہینے میں آپ نے جس گلی میں گئے, جس بازار میں گئے, بڑے بڑے اجتماع ہو کر صحابہ صحابہ کی صدائیں لگائے, تم کیا سمجھتے ہو یہ آواز نہیں جا رہی؟ یہ آواز وہاں جا رہی ہے, وہ کمرے بھی بند کر دیتے, ہماری آواز ان تک جاتی ہے. اور تمہیں مزہ کی بات بتانے لگا, وہ رات کو چار بجے پہ لے کر موبائل پہ ہماری بات سننے پر مجبور ہے. اور میں نے کہا کئی جگہ اکیلا بھی نہیں سنتا, اکیلا بھی نہیں سنتا, اس کے ساتھ نیٹ کا سنتا ہے. اور اگر میں قسم کہوں تو آنے سے لیٹا ہی رہتا ہے, کل بھی کچھ نہیں سنتا. بھائی یہ غمی کا کام نہیں ہے, یہ دکھ کا کام نہیں ہے کہ دل میں دکھ لگا اور کچھ ہو جائے, یہ خوشی کا کام ہے. صحابہ کے دیوانے تمہیں چوکوں پر صحابہ صحابہ کی صدائیں سناتے ہیں اور گھر میں جا کر خوشی کا اظہار کرتے ہیں. سنتے ہو میری بات کو؟ تم کان کی کھڑکیاں کھول کر سنو, وقت خدا کی قسم آنے والا ہے. اور رب عزوجل کی قسم یہ ماحول تم خود بنا رہے ہو. حضرت قائدین تمہیں سلام ہے, خدا کی قسم ہٹ نماز ایثار مختار ضیاءالرحمان کفور اتنا پاکیزہ ہے, ہم کچھ نہ کر سکے, ہم سے زیادہ ہمارا دشمن کر رہا ہے. پوچھنا چاہتا ہوں تمہارے اسٹیج پر بریل بھی آتے تھے؟ اہل حدیث آتے تھے؟ بزرگ اکابر آتے تھے؟ وہاں سے لیے ہوئے ہم نے یہاں بٹھا دیے تمہاری جگہ, وہاں سے لیے ہوئے ہم نے یہاں بٹھا دیے, وہاں کے بیٹھے ہوئے ہم نے اٹھا دیے. اور تمہیں مبارک ہو. میں اس شخص سے کہتا ہوں جو لاہور میں رہتا ہے, جو بناتا ہے دعوت نامے, بناتا ہے عظمت کو سلام ہے تمہاری, لکھتا ہے کردار صحابہ. آج سے پہلے کیوں نہیں لکھا حضرت غالی صاحب؟ اس سے پہلے کیوں نہیں لکھا؟ اس سے پہلے بھی نہیں لکھا, آج کیوں لکھ رہا ہے؟ کہیں کچھ تو لگ رہا ہے نا, کہیں کچھ تو لگ رہا ہے نا. جب وہ لکھنے پر مجبور ہے, اور میں نے کہا تم نہیں جانتے, میں نے پکڑ لیا, اس لیے صاحب کو لکھا, مگر رضی اللہ نہیں لکھا. اسلام آباد والوں کہا رہے نا, وہ وقت آئے گا جب رضی اللہ لکھیں گے بھی کہیں گے بھی, لکھیں گے بھی کہیں گے, بھلے تکیے سے کہیں, چادر سے کہیں, بستر پر سے کہیں, اندر سے کہیں یا باہر سے کہیں, تم سے ہم کہلوائیں گے رضی اللہ صحابہ. اگلی بات, ہمارے ذمہ داران جانے والوں پر غصہ ہوتے, یہ چلا گیا وہ چلا گیا, میں نے کبھی آپ کو کیا ہو گیا؟ اس بیچارے کی مجبوری, جسے گھر میں بیوی نہیں جانتی, ساری عمر ایسے ہی ہے, وہ چاہتا ہے مجھے دنیا جانے. او ظالم اپنی پہچان کروانے کے لیے صدیق کے غلاموں میں نام لکھوا دے, لیکن بحث نہیں کرتا ان پر, ان مذہبی یتیموں پر بحث نہیں کرنا چاہتا, صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں او بلانے والے, تو اپنی تقریروں میں حضرت معاویہ کو نہیں مانتا,
को नहीं मानता, अबू बकर को नहीं मानता, ये दावत नामा लेकर किसके पीछे घूम रहा है? ये इस मदरसे में क्यों आया? इस मदरसे में क्यों आया? इस मौली साहब के पास क्यों आया? इस मौली साहब को तुझे नहीं पता ये माविया का गुलाम है? ये माविया का किस कदर गिर गए हो यार? उधर कहते हो माविया को नहीं मानते, इधर अपनी मजलिस में बुलाने के लिए माविया के गुलामों के पीछे घूमते हो। तुम्हारी ये पस्ती यूं नहीं है, इसके पीछे अकरबाज और इशारों मुख्तारों ज्यादा मानो राजा का खून है। रब्बे सुचला की कसम, यह खून तुम्हें चैन से जीने नहीं देगा। चैन से जी देंगे? अगली बार इस मजहब पर पाबंदी होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए? मौलाना माविया साहब मौजूद है पिछली सुबह असेंबली में, तहफ्फुज़े बुनियाद इस्लाम बिल पेश हुआ और तहफ्फुज़े बुनियाद इस्लाम बिल पेश हुआ और असेंबली से मुतफिक पास हुआ। 35 अराकीन असेंबली मुख्तलिफ पार्टियों से मुख्तलिफ जमातों से निकलकर एक जगह खड़े हुए और उन्होंने कहा हम रसी अल्लाह नहीं मानते, उन्होंने कहा हम नबी की दीन बेटियां नहीं मानते, उन्होंने कहा हम अज़वाज मुतहरात के साथ रसी अल्लाह अनहुन्ना नहीं मानते, उन्होंने कहकर उस बिल को रद्द किया। मैं इस्लामाबाद दारुल खिलाफा में खड़े होकर मुल्क भर के तमाम अज़ला और तमाम तहसीलों और तमाम तहसीलों के हेडक्वार्टरों और तमाम असम्बली के उन हलकों के तमाम लोगों को यह पैगाम देना चाहता हूँ, उनने वोट तुमसे लिए थे, मुआविया को मानने से इनकार किया था उनने वोट तुमसे लिए थे, अज़वाज मुतहरात की तौहीन की थी उनने वोट तुमसे लिए थे, नबी की 3 बेटियों का इनकार किया था, बताओ इस जुर्म में तुम शरीक हो या नहीं हो? जिन 35 लोगों ने ये कुछ किया था उनकी लिस्ट तुम्हें दी जाएगी, वो इलेक्शन लड़ने के लिए तुम्हारे पास आए, तुम देवबंदी हो तब, तुम बरेली हो तब, तुम अहलेहदीस हो तब, तुमने फैसला कर लेना है, तुमने उन्हें जवाब देना है, हम तुम्हें वोट नहीं देंगे, दोगे ये पैगाम पहुंचाओगे और फिर आप लिखवाओगे अब असेंबली में वही जाएगा जो सहाबा का होना। अगली बात कहते मौलाना साहब गोली मारने वाला नहीं मिला। मैंने कहा वो गिलगित में गाली देने वाला तो मालूम है, उसने एड्रेस बताया, उसने नाम बताया, उसने पता बताया, इदारों रियासत के लोगों ये इसने किसको सुनाया नाम? हमारे पास तो हुकूमत नहीं, हमारे पास तो इख्तियार नहीं, हमारे पास तो जिंदे नहीं है, तुम्हारे पास है। तुम कहते हो रियासत को अपना काम करने दो, तुम कहते हो हुकूमत को अपना काम करने दो, हम तो मेरे शास्त्र ही बता रहे ये वो गुस्ताख जिसने नानक नाम लेकर दिए। कानून कहाँ है, रियासत कहाँ है, सजा कहाँ है? तुम ये सजा दोगे तो लोग इसे सजा समझेंगे, तुम नहीं दोगे। कोई दीवाना, कोई मजनून, कोई पागल, कोई आशिक, कोई मोहब्बत वाला उठ खड़ा होकर कुछ करेगा, जिम्मेदार हम नहीं तुम हो। सजा मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए? इस्लामाबाद में एक शख्स ने कहा था ये शहर खुमैनी का है। क्या कहा था? उसने कहा था ये शहर खुमैनी का है। मैं उसके जवाब में बराबरी नहीं करना चाहता, मैं इतना कहना चाहता हूं ये खुमैनी का नहीं लुधियानवी का है। मैंने जन्मी भी नहीं कहा, चले गए, मैंने फारूकी भी नहीं कहा, मैंने इशार भी नहीं कहा, मैंने मौजूद है। और यही हुआ था, जिसका शहर था वो आया था और जिसका नहीं था वो धमकी देकर भाग गया था। ये शहर और ये मुल्क साहबा के चाहने वालों का है। हम कानून चाहते, हम जब्ता चाहते। अगली बात दो बातें और करना चाहता हूं। पहली बात मैं इदारों के खिलाफों में खड़ा हूं, अरबाब इख्तदार बिलखसूस सियासत के लोगों हमसे बात करो, क्या बात करना चाहते हो,
मुल्क की बात करो, अमन की बात करो, इंसाफ की बात करो, मुल्क बचाने की बात करो, मुल्क के सरहदों की बात करो, फौज के साथ देने की बात करो, मिल्क के साथ देने की बात करो, मिल्लत के साथ देने की बात करो, इंडिया से मुकाबले की बात करो, ईरान से मुकाबले की बात करो, या किसी और दुश्मन से लड़ने की बात करो, हम तैयार हैं। हम क्या है भाई, हम क्या है? लबैक लबैक, ऊंची आवाज से लबैक लबैक, हमसे बात करो, हमसे बात करो, हम तैयार हैं। और तुमसे पहले मुल्क की सरहदों की हिफाजत करने के लिए हम तैयार हैं, मुल्क के लिए कुर्बान होने के लिए हम तैयार हैं। जब कहोगे हम आएंगे। लेकिन दो सवाल है, जो आदमी कहते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद, जो आज भी कह रहे हैं फौज जिंदाबाद, जो आज भी कह रहे हैं इदारे जिंदाबाद, मेरा सवाल है वो 15 साल से लापता क्यों है? मेरा सवाल है वो अपने बच्चों से दूर क्यों है? मैं पूछना चाहता हूं, उसकी मां मर गई, उसका बाप मर गया, उसकी रात तकते तकते उसकी मां की आंखें खुली की खुली रह गई, दरवाजे को देखते देखते वो देखती रही शफीक कब आएगा? मैं पूछना चाहता हूं, उसके बच्चे जवान हो गए, वो पूछते हमारा बाबा कब आएगा? मैं डेरा इस्माइल खान गया, 18 साल का बच्चा मुझे मिला, उसने मुझे कहा मौलाना साहब, मैं 3 साल का था, मैं 18 साल का हो गया, मैं अपनी माँ समेत दरवाजे की तरफ देखता हूँ, मुझे मेरा बाबा नजर नहीं आता, हर दस्तक पे हमारा दिल धड़कता है, मेरा बाबा आएगा। पूछता हूँ मेरे ये दोस्त कहाँ है, पूछता हूँ मेरे ये साथी कहाँ है, पूछता हूँ ये जवान कहाँ है, पूछता हूँ ये मुहब्बे वतन कहाँ है, पूछता हूँ ये दीन के दाई कहाँ है, पूछता हूँ ये साहबा के गुलाम कहाँ है, पूछता हूँ आयशा के बेटे कहाँ है, पूछता हूँ मुझसे मोहब्बत करने वाले कहाँ है, पूछता हूँ पाकिस्तान जिंदाबाद कहने वाले कहाँ है, पूछता हूँ फौज की हिमायत करने वाले कहाँ है, पूछता हूँ ये कहाँ है, वो क्यों ना पता नहीं हुआ जिसने पाकिस्तान मुर्दाबाद कहा, वो क्यों ना पता नहीं हुआ जिसने इंडिया का झंडा उठाया, वो क्यों ना पता नहीं हुआ जिसने पाकिस्तान के रियासती दलों को गद्दार कहा, मुल्क दुश्मन कहा, दहशत गर्दी के पीछे वर्दी कहा, वो क्यों ना पता नहीं हुआ? मेरा पाकिस्तान पाकिस्तान कहते साथी दोस्त अहबाब बड़ा भाई बेटा क्यों ना पता है? जवाब तो दो, हमारा कसूर क्या है? अमन की बात करना जुर्म है? मैं उन माओं को क्या जवाब दूं जो फूल करके मुझसे पूछ लिए मौलाना साहब मेरे दो ही बेटे थे, नहीं है मुझसे क्या कहूं? मैं उसे क्या कहूं जिसकी बेबा ने मुझे एक दिन क्या मौलाना साहब इस हजियत से निकालो, ये तो बता दो ना कि मेरा शोर मर गया है। वो एक दिन रोने, ये सारी जिंदगी जो तुम इनको रुला रहे हो, बताओ चोर क्या है? हम अमन की बात कर रहे हैं, हम इंसाफ की बात कर रहे हैं, और जो दूसरे बच गए थे उन्हें तुमने फोर्स रूल में डाल दिया। मैं पूछता हूं फोर्स रूल किसके लिए है, किसका कानून है, क्यों बनाया हुआ है, क्या मतलब है इसका, तुम क्यों इन्हें प्रबंध करना चाहते हो? कहा ये घर से बाहर नहीं जा सकता, ये शादी भी नहीं जा सकता, ये ब्याह भी नहीं जा सकता, काम करने नहीं जा सकता, किसी और सिलसिले में नहीं जा सकता। मैंने कहा कुछ नहीं कर सकता, तो अपने घर बुला लो, कहां जाएंगे, कैसे पाले बच्चों को इस महंगाई के दौर में, ये क्या करे, क्या किया इसने, बताओ तो सही। चीफ जस्टिस साहब इंसाफ की बात करते हो, बातें करने से कुछ नहीं होगा, अमल करने से होगा। आज खुद नोटिस लो, फोर्स रूल वालों को बुलाओ, जब से फोर्स रूल बने उस वक्त से मेरे साथी फोर्स रूल में, इसकी मुद्दत क्या है? ये इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी है, ये इंसानियत पर एक धब्बा है, ये इंसानियत के साथ ज़िद्दी है। सिफारिश नूर में रखे उसे घरवार से तुमने दूर रखा, रिश्तेदारों से दूर रखा, तुम उसे क्या बनाना चाहते हो? हजरत उलमा मौजूद हैं,
कि मजबूर कर रहे हैं, वो बेचारा खुदकुशी कर रहे हैं, वो मर जाए, वो माशरे का फर्ज नहीं है, क्या करना चाहते उसके साथ? ओ जालिमों, इन्हें जीना सिखाओ, मरना ना सिखाओ। जीने में तुम्हारा फायदा है, मरने में सबका नुकसान है। हेलो, अगली बात, एक है इसराइल, क्या है इसराइल? कुछ नहीं है, अमेरिका की नाजायज औलाद है इसराइल, अमेरिका की ऊंची, ये बात ऊंची कहो, मैं अगली बात कहने लगा, इसराइल अमेरिका की नाजायज औलाद है और गुस्ताख इसराइल की नाजायज औलाद है। इसराइल अमेरिका की नाजायज औलाद है, चूसे तहफ्फुज़ पेश किया हुआ है। पूछना चाहता हूं, 42 किलोमीटर पर मुश्तमिल गजा, जिसका टोटल रकबा 42 किलोमीटर है, ये एक पट्टी है, इसकी तीन तरफ खुश्की के रास्ते हैं, एक तरफ दरिया का रास्ता है, खुश्की के रास्ते पे तुमने हार तारे लगाई हुई हैं और समंदर के रास्ते से तुम कश्तियां नहीं जाने देते। 23 लाख लोग इसमें आबाद हैं, बमबारी की जा रही है। इंसानियत की बात करने वालों, इंसानी हुकूक की बात करने वालों, इंसानियत का लाभ नापने वालों, मैं पूछना चाहता हूं, जिसकी चारों तरफ से रास्ते बन के तुम उन पर बमबारी कर रहे हो, क्या ये बच्चे इंसान नहीं है? क्या ये औरतें औरतें नहीं है? क्या ये बूढ़े बूढ़े नहीं है? इंसानी हुकूक की तंजीमें कहां मर गई हैं? वो आंटियां कहां मर गई हैं? वो जरा जरा सी बात पर बाहर निकलने वालों को क्या मौत पड़ गई है? आज क्यों नहीं बोलते? तुम्हारे नाम क्यों सिरे हुए? इतनी सी पट्टी से डर जाने वालों, तुमसे बड़ा तो दिन कायनात में कोई पैदा ही नहीं हुआ। आज अमेरिका का कोई एक फर्द कहीं मारा जाए, तुम इंसानी हुकूक याद आ जाते हैं। पूछना था तो इस पट्टी में जो 42 किलोमीटर पर है, जिसकी तीन तरफ मुल्कों को जाने वाले तुमने खारदार तारे लगा दिए, एक ही रास्ता बचता है, वो समंदर के रास्ते में कश्तियों में बैठकर जाए। तुम जाने भी नहीं देते, खुराक भी नहीं पहुंचा रहे, अदवियात भी नहीं पहुंचा रहे, सेहत का भी ख्याल नहीं रख रहे, भूखे लोग मर रहे, इंसानियत का नाम लेने वालों तुम झूठे हो, तुम मक्कार हो, तुम गद्दार हो, तुम इस्लाम के दुश्मन हो, तुम बदबख्त लोग हो, तुम बदबूदार लोग हो, तुम्हारे अंदर इंसानियत नहीं हैवानियत है। तुम अपनी इंसानियत की बात करते हो, रूहे दुनिया में बसने वाली इंसानियत के तुम दुश्मन हो। आज दुनिया में जितना कतरे आम हो रहे हैं, उसके पीछे अमेरिका है, और अमेरिका की अमेरिका जिसकी सपोर्ट कर रहे हैं वो इसराइल है। इसराइल कल भी अमेरिका की नाजायज औलाद थी, आज भी अमेरिका की नाजायज औलाद है, और ये नाजायज औलाद के तहफ्फुज़ के लिए अमेरिका कूद पड़ता है। मैं मुस्लिम ममालिक से कहना चाहता हूँ, मुझसे पहले एक मुकर्रर ने बात की है, कई मुल्कों पर मुश्तमिल बनने वाला ये इत्तेहाद, जिसकी क्यादत पाकिस्तान के जनरल रहीम शरीफ साहब के हाथ में थी, हम पूछना चाहते हैं वो कहां है? सऊदीया के लोगों, अरब दुनिया के लोगों, तुर्की के लोगों, इस्लामी मुल्कों के लोगों, क्या तुम्हें रसूलुल्लाह की वो हदीस याद नहीं है कि अगर कहीं एक मुसलमान तरफ जाए तो पूरी उम्मत को तरफ जाना चाहिए? आज बच्चे तुम्हें बुला रहे, पूरे तुम्हें बुला रहे, क्या करोगे नस्लों का, क्या करोगे इस फौज का, क्या करोगे इस ताकत का? अगर मेरी उम्मत का मासूम बच्चा तरफ तरफ कर मर जाए, मेरी माँ की इज्जत को कोई यहूदी तार तार करे, क्या करोगे इसका? कुछ नहीं होगा। आओ ऐलान करो, हम फलस्तीन के मुसलमानों की जिस हद तक दुनिया की सबसे बेहतरीन फौज है, इस फौज को आवाज उठानी चाहिए नहीं उठानी चाहिए? कश्मीर समेत दुनिया के जितने मजलूम है, हम उन मजलूमों के साथ खड़े हैं नहीं खड़े? आखिरी बात, मैंने कहा इसराइल अमेरिका की नाजायज औलाद है, आगे मैंने कहा गुस्ताख इसराइल की नाजायज औलाद है। सवाल पैदा हो गया,
ये इसराइल की नाजायज औलाद क्यों है? मैंने कहा इसराइल में यहूदी रहते हैं, कौन ऊंची कौन यहूदी रहते हैं, और मक्का मदीना से यहूदियों को किसने बगाया था? किसने बगाया था? और यहूदियों को किसने बगाया था? सहाबा ने बगाया था। आज तक वो सहाबा की दुश्मनी में खड़े, कुछ यहूदी वहां है, कुछ यहूदी ईरान में सबसे ज्यादा आबाद है, उससे उनसे परवरिश और तरबियत ली है। मैं आज खुला खुली बात करने लगा हूं, जो सहाबा की तोहीन करता है, सहाबा की तकफीर कहता है, अहले बैत को बुरा भला कहता है, वो कोई और नहीं असलन यहूदी है। कौन है? कौन है? यहूदी है। इसलिए मैंने कहा इसराइल अमेरिका की नाजायज औलाद है और गुस्ताख इसराइल की नाजायज औलाद है। आप अपने घरों में जाएंगे, अजमत सहाबा का परचम बुलंद करेंगे, आप गली गली डंका बजाएंगे।